अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आदिल। तो मैं आज ऑयल प्रेशर स्विच चेंज किया। ये पुराना ऑयल प्रेशर स्विच में क्या हो रहा था कि बार बार रीसेट करना पड़ रहा था। मशीन एक बार स्टार्ट हो रहा था, रीसेट करने के बाद दोबारा फिर उसको रीसेट करना पड़ रहा था, मशीन दोबारा स्टार्ट नहीं हो रहा था। मैंने चेंज किया। मैंने चेंज करने के बाद मैंने देखा ये साइड में इधर भी एचपी स्विच का क्या किया कि वायर काट के और लूप कर दिया। वैसे तो मशीन अपना चलेगा, एचपी तो अपना मशीन बंद नहीं होगा। मैंने दोनों एचपी स्विच को नया लगाया। पुराना वाला स्विच देखे नंबर वाला है जो कि पीला स्टिकर है। पीला स्टिकर जो है मशीन जो है 20-22 साल पुराना है। पीला स्टिकर जो है वो कंपनी देता है इसमें। अभी तो 20-22 साल से कोई भी बंदा इसको चेंज नहीं किया था। और प्लस में वायर काट के सही जोड़ा हुआ था। इसकी वजह से एचपी स्विच का कोई मतलब ही नहीं बनता।